guys, welcome to my channel. This is your Suraksha and hi from another tie-dye t-shirt. So yeah, it's Sunday evening only and I am going to prepare my dinner. So I thought of preparing my dinner with you guys. तो फिर डिनर में मैं आज सिंपल ही बनाऊंगी, फिश और राइस खाएंगे. तो फिर आई विल शो यू हाउ आई मेक माई फिश एंड कैबेज बनाएंगे आज. आई एम एक्सट्रीमली सॉरी फॉर द बैड लाइटिंग क्योंकि लाइट नहीं है अभी एंड आई एम शूटिंग दिस वीडियो इन इमरजेंसी लाइट. सो बेयर विथ मी एंड लेट्स स्टार्ट. फिश बनाएंगे क्योंकि ये फ़िश ना कल से फ्रिज में पड़ा हुआ है, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कल हमारे यहाँ पे चर्च में फेलोशिप था और खाना ना डिनर क्या लंच लेट किया था, इसीलिए रात को किसी ने भी डिनर नहीं किया. तो फिर ये फ़िश वैसा के वैसा ही रह गया एंड दिन में भी आज लंच में भी हमने कुछ नहीं, ये फ़िश नहीं बनाया, चिकन खाया. तो फिर आई एम डिसाइडिंग टू मेक दिस नाउ. अब ये कैबेज के साथ बनाएंगे. तो फिर चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड. अभी ये कढ़ाई में, जब भी ये कढ़ाई निकलेगा ना कुछ स्पेशल बनता है इस कढ़ाई में. दिस इज़ बिग इनफ बट यू नो इसमें बहुत इजी होता है खाना बनाना. स्पेशली ये अगर सूप बनाते हो ना तो फिर इसमें बहुत इजी होता है. मुझे फ़िश का कैबेज से दोनों का सूप बनाएंगे यहाँ पर. तो फिर इसको मैं हीट करूँगी. लेट्स गेट स्टार्टेड. और इसका भी मैरिनेट करूँगी. आई एम गोइंग टू पुट हल्दी एंड रेड चिली पाउडर एंड सम हिंट ऑफ सॉल्ट. दैट्स इट. तो फिर मैंने ऑलरेडी मैरिनेट कर लिया है. अब इसको फ्राई करते हैं. हो जाता है ये इतना बड़ा है ना, सारा फिश एक ही बार में फ्राई हो जाएगा. बंदे बने हो फ्राई हो गया है. अभी सूप की बारी. ऑनियन तो मैंने ऑलरेडी डाल दिया है यहाँ पे. अभी I am going to add some tomatoes. इसमें मसाला इतना कुछ नहीं डालेंगे. I am just going to add हल्दी, red chili powder and some yellow mustard seed powder. That's it. And before adding that masalas, I am going to add the cabbage also so that it will get fried. क्योंकि फिश ऑलरेडी पक चुका है तो ये इसको भी थोड़ा पकाना पड़ेगा, करी फ्लावर को भी. अब इसमें थोड़ा नमक डाल के थोड़ी देर 5-6 मिनट इसको पकाकर हम गोना ऐड. सूप भी डाल दिया है, फ़िश को भी अंदर फिश को भी अंदर डाल दिया है एंड इट्स ऑलमोस्ट रेडी. कैबेज भी हो गया है. सो माई फिश सूप इज़ रेडी गाइस. एंड राइस भी मैंने चढ़ा दिया है. सो ऑलमोस्ट मेरा डिनर तो हो गया है. अभी ये टोमेटो एंड ये मिंट का फ्रेश मिंट फ्रॉम आवर गार्डन, इसका अचार बनाएंगे. सो वी आर सॉर्टेड फॉर डिनर. हाय गाइस, टुडे इज़ मंडे मॉर्निंग. तो फिर अभी मैं जा रही हूँ दुकान एज़ यूजुअल. कल मैंने ना डिनर बनाया, उसके बाद आई हैड दैट एंड आई स्लेप्ट. तो फिर अभी ये वीडियो आज नहीं जाएगा. आई एम गोइंग टू कंटिन्यू दिस वीडियो फॉर टुमारो ऑल्सो, क्योंकि यस्टरडे का संडे का डे का वीडियो है मेरे पास विच आई हैव टू अपलोड टुडे, विच आई कुडंट बी अपलोड यस्टरडे बिकॉज देयर वाज नो लाइट, बाय द वे करंट, एंड माई फोन गॉट डेड यस्टरडे. सो इसीलिए दैट्स द बैक स्टोरी. सो अभी आज संडे का वीडियो जाएगा, संडे का डे का वीडियो जाएगा और संडे का नाइट का डिनर का, आज मंडे का मॉर्निंग का, और जितना भी आज मैं कुछ करूँगी. और कल ट्यूसडे भी आई एम गोइंग टू कंटिन्यू दिस व्लॉग एंड देन आई एम गोना अपलोड दिस व्लॉग टुमारो. सो या गाइस,
दैट एंड अभी मैं रोड पे निकल चुकी हूँ, गाड़ी पकड़ के जाऊंगी एंड I will see you guys after. Let me give you weather update, guys. So it's bit cloudy, but it's hot also at the same time. It's kind of humid. So yeah. Hi, it's Tuesday morning and I am done with everything. Like breakfast भी मैंने कर लिया है and मैं रेडी भी हो गई थी. जस्ट मुझे बाल बनाना था, लेकिन it is raining heavily outside, तो it's about to be 10 and अभी मुझे पता नहीं मैं जाऊंगी कि नहीं जाऊंगी, क्योंकि इतना बारिश हो रहा था. कल भी इतना वो नहीं था, लोग ही नहीं था मार्केट में बिकॉज ऑफ रेन. सो ठंड में सिर्फ बैठना पड़ा है कल भी जाकर. एंड आज मुझे ना सब लोग बोल रहे मत जाओ, तो फिर शायद ही मैं नहीं जाऊंगी आज, क्योंकि इतना बारिश हो रहा है बाहर पे. और वेदर अपडेट भी बोल रहा है कि इट विल बी हायर रेनफॉल देन यस्टरडे. कल भी होल डे बारिश हुआ था और आज भी शायद ही होगा. इसीलिए अभी मैं आई विल गिव यू अपडेट मैं जाऊंगी कि नहीं जाऊंगी. अभी कपड़ा फिर चेंज करके, घर का कपड़ा चेंज करके बेड में लेटी हुई हूँ, थिंकिंग ऑफ रीडिंग बाइबल फॉर सम टाइम. तो फिर देखती हूँ क्या करती हूँ. अगर गई तो मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी, नहीं गई तो घर के ही व्लॉग में आप लोगों को दिखाऊंगी. सो आई एम ऑल्सो वॉन्ट टू थैंक to some of the new subscribers, new family, those who joined my channel recently. Thank you so much. It means really a lot for me. अगर आप लोग एक ही जन सब्सक्राइब करते हो ना, तो भी वो मेरे लिए बहुत होते हैं. I don't wanna take you guys grantedly. I just wanna appreciate everything. So I'm very close to 1,000 subscribers. So help me reach there. So I'm very happy. I'm inhaling this process and grateful for everything. जाने के लिए रेडी हो गई हूँ मैं, लेकिन फिर बारिश होने लगा है. It started raining again. अब पता नहीं जाऊँगी कि नहीं जाऊँगी, क्योंकि it's about to be 10:30 और गाड़ी भी नहीं मिल रहा है मुझे. I don't know. Let me show you the view. Update. It's raining again. Started raining. थोड़ी बारिश रुक गया है guys. So I'm waiting for cab. It's already 10:30. मैं यूजुअली 10 को ना दुकान पहुंच जाती हूँ, लेकिन आज इतना देर हो गया. अभी देखती हूँ गाड़ी मिलता है कि नहीं मिलता है. अगर मिलता है तो जाऊँगी, नहीं मिलता है तो नहीं जाऊँगी. So I'm waiting for the cab, by the way. That's the update for now. Guys, finally अभी गाड़ी नहीं मिल रहा है मुझे. It's 11. अब जाकर कुछ फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि अभी मैं जाऊंगी तो 12 बजे 12 ऐसे ही पहुंचूंगी मैं, क्योंकि ट्रैफिक भी होगा. दिन के टाइम बहुत ट्रैफिक होता है बाज़ार में. सो फिर जाकर भी कोई फ़ायदा नहीं. सो आई केम बैक. अभी घर ही जा रही हूँ. सारा मेरा पैर ख़राब हो गया, क्योंकि स्लीपर्स पहन के गई थी ना मैं. आज सुबह से जाने का मन भी नहीं हो रहा था वैसे भी, और जाओ कि ना जाओ ऐसे हो रहा था. देखिए गाड़ी भी नहीं मिला. अभी वापस जा रही हूँ. हस्बैंड तो बोल रही थी आज मत आना, क्योंकि इट्स रेनिंग हेवीली ओवर हियर, वो बोल रहा था. फिर भी एक बार ट्राई किया मैंने, लेकिन नहीं हुआ. अभी वापस जा रही हूँ. तो फिर देखती है अभी क्या करना है घर में जाकर. आई विल सी यू गाइस आफ्टर सम टाइम. पैर तो गंदा हो गया है मेरा, क्योंकि ये मिट्टी लग गया है. अब घर जाकर सब कुछ साफ करना पड़ेगा. स्टोरी ऑफ माई लाइफ गाइस. अभी वापस जाऊंगी शायद. अब क्या लंच ही बनाऊंगी होगा.
उसके बाद देखते हैं क्या करते हैं। आज तो घर में ही रहेंगे, कहीं नहीं तो फिर आकर आई स्टार्टेड मेकिंग लंच। तो ये सिंपल बीन्स का अच्छा आई मीन सब्जी है एंड वी हैव सम लेफ्ट ओवर थिंग ओवर हियर। दाल रेडी हो गया है, राइस रेडी होने वाला है एंड आई एम गोइंग टू मेक onion pakoras because my husband wanted to have it because it's raining outside. So that's what I am at. So ये भी मुझे सब कुछ रखना है, लाइक रीऑर्गेनाइज करना है क्योंकि इसमें आफ्टर लंच फिर डिश वॉश करना पड़ेगा. सो या एंड अबाउट वेदर इट्स स्टिल रेनिंग. देखिए ना गाइस, ये मुर्गा लोग बहुत दुख देते. गो आउट. हाँ जा. हौ कहाँ हेर न कति तयारी भएर पर गाडी पर्खे कि गाडी नपाएर फर्केर आएको अहिले 11 बजीतिर. पानी ठुलो आएर ढिलो तयारी भयो हो. 3 पल्ट त लुगै फुकाल्दै लगाउँदै गरे. हजुर अनि अहिले आउँछु नि ल. के गर्दैछ भाइ? ए खाना पकाउँदैछौ? कम्मर ढाडहरूमा पो होला भनेर सम्झेछ कि अन्त मैले त कहाँ यहाँको त यहाँ माथिको चाहिँ त्यो फुटेको चाहिँ देखाएँ हो. अन्त तपाईँको साह्रै भर्छ नि बढी भन्दाखेरि त्यो त जसरी अब उयो गर्नु कहाँ हिजो त त्यो हड्डी भाँच्यो भने मलाई त कस्तो डर लाग्यो हो. अन्त बुहारीले पनि कहाँ हो हड्डी भाँचेको दिन तपाईँ त्यसको कहाँ बस्नु सक्नुहुन्छ कहाँ हुनुहुन्छ भन्यो कि बुहारीले निनीले पनि त्यसो भने फेरि बढी आएर बेलुका आएर भन्यो हो. अन्त कहाँ आऊ तिमी त्यस्तो भए त मर्छौ कहाँ त्यसरी सक्छौ. Lunch time. So I am having beans, leftover meat, some onion pakoras and rice and one chili.